प्याज के ये भरवा पराठे जो भी खाता है वो इंशाल्लाह ताला उंगलियां चाट कर रह जाता है। मेरी फैमिली में जब मैंने ये प्याज के भरवा पराठे बनाकर दिए फैमिली वालों को तो उन सब ने मेरी तारीफ़ की, जिसकी वजह से मुझे बहुत खुशी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज आपको ये रेसिपी बनाना बताऊंगी और आप भी देखिएगा कि आपके घर वाले आपकी तारीफ़ कैसे करते हैं। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ही मज़ा आएगा। अचार के साथ तो इसका मज़ा जो है वो दोबाला हो जाता है। बिना टाइम ज़ाया किए हम क्या करेंगे, एक बर्तन में डालेंगे 1 कप मैदा, इसमें डालेंगे आधा छोटा चाय का चम्मच नमक और 1 बड़ा खाने का चम्मच यानी कि 1 टेबलस्पून ऑयल का। ऑयल डालने के बाद हमने मैदे को ऑयल के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करना है। इतना मिक्स करना है कि हमारे पराठे जो हैं वो खस्ता से बने, क्रिस्पी से बने। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दें। तो बस यहाँ पर देखें, मैदे को हमने अच्छे तरीके से मसल लिया है और मसलने के बाद हमने इसकी मुट्ठी सी बनाकर देखनी है कुछ इस तरह से। और जब ये टूटेगी ना तो समझ लें कि आपका ये मिक्सचर जो है वो तैयार है। तो 1 कप मैदे में 5 से 6 बड़े चम्मच पानी जो है वो इनफ होता है, यानी कि काफ़ी होता है। ये 1/3 कप यानी कि 5 से 6 बड़े चम्मच हम इस पर डाल देंगे पानी के। इकट्ठा पानी डालकर हमने इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर गूंद लेना है, जैसा कि हम आटे को गूंदते हैं। मैदे की जगह आप आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये आप पर डिपेंड करता है। अच्छे तरीके से हम इसको गूंद लेना है। तकरीबन 2 से 3 मिनट के बाद हम क्या करेंगे, इसको डाल देंगे बाउल के अंदर, थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ताकि इसके ऊपर खुश्की ना आए। तो मैदे को हम रेस्ट देंगे तकरीबन 5 मिनट के लिए। आप मैदा रात को गूंद सकते हैं और सुबह आप ये फ्रेश जो है स्टफिंग जो है वो प्याज की तैयार कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर प्याज की स्टफिंग हम भी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तकरीबन आधा कप हम लेंगे बारीक बारीक चॉप की हुई प्याज। देख लें आप, मैंने इसको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप किया है। हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, आधा छोटा चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून यानी कि 1 छोटा चाय का चम्मच हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। तो 1 छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे खुश्क धनिया पाउडर 1 छोटा चाय का चम्मच, 1/4 चाय का चम्मच यानी कि 2 चुटकियाँ हम इसमें डाल देंगे हल्दी का पाउडर, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और 2 अदद बारीक कटी हुई हरी मिर्चें। बस हमारी स्टफिंग यहाँ पर देखिए अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर तैयार हो चुकी है। हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो जब भी आप नाश्ता बनाएं तो प्याज की स्टफिंग जो है वो फ्रेश ही तैयार करें। बस आपने प्याज को ही काटना है और गरम मसाला धनिया पाउडर तो हर घर में मौजूद होता है। तो आटा आप रात को गूंद कर रख सकते हैं जितने भी आपने पराठे तैयार करने हैं। मेरे इस 1 कप मैदे से 3 पेड़े तैयार हो चुके थे बड़े बड़े से। तो 1 कप मैदे में 3 पराठे हमारे बड़ी आसानी के साथ तैयार हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, 1 पेड़ा लेंगे और इसको हम बेल लेंगे। तो ज़्यादा नहीं बेलना, बस थोड़ा सा बेलना है। तो मैं आपको बताती हूँ आपने कितना बेलना है। तो इसी तरह अगर आपको ये रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लग रही है मेरे प्यारे बहन भाइयों, तो प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें, इस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ आप फेसबुक के ज़रिए शेयर कर सकते हैं और व्हाट्सएप के ज़रिए शेयर कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला सबको बहुत ही अच्छी लगेगी ये रेसिपी। तो देखें तकरीबन 2 से 3 चम्मच हमने भर भर कर यहाँ पर स्टफिंग डाल दी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी पोटली सी बना लेंगे। यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं कैसे मैं पोटली बना रही हूँ। तो बहुत ही मज़ेदार हमारा एक क्रिस्पी सा पराठा बनकर तैयार होगा। आगे मैं चलकर आपको और टिप्स दूंगी कि आप इस पराठे को और भी क्रिस्पी कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पोटली तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा खुश्का लगाएंगे और फिर से बेल लेंगे। बिल्कुल भी ये पराठे जो है नहीं फटेंगे ना ही टूटेंगे, क्रिस्पी से फ्लेकी से पराठे हमारे बनेंगे इंशाल्लाह ताला। यहाँ पर देखिए एक पराठा हमारा तैयार हो चुका है। तो तब तक हम क्या करेंगे, फ्राई पैन है या तवा है उसको हम दरमियानी आंच पर गर्म करेंगे। याद रखें फ्राई पैन या तवे को आपने ना ही तेज़ आंच पर गर्म करना है और ना ही लो आंच पर गर्म करना है, बल्कि दरमियानी आंच पर गर्म करके हमने इसमें रोटी को डाल देना है, पराठे को डाल देना है। जब एक तरफ से खूबसूरत सा कलर आ जाएगा, एक तरफ से रोटी पक जाएगी, तो हम इसको बेल लेंगे। इसको हम हल्का हल्का सा यहाँ पर चारों तरफ से घुमाएंगे ताकि चारों तरफ से अच्छा सा गोल्डन गोल्डन खूबसूरत सा क्रिस्पीपन सा इसका कलर आ जाए। तो एक साइड को 1 मिनट तक पकाने के बाद हम इसको पलट लेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अच्छा सा कलर आना स्टार्ट हो चुका है। नीचे हम फिर से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। दरमियानी आंच पर हम ये पराठा तैयार कर रहे हैं। याद रखें पराठे को क्रिस्पी बनाने के लिए आप हमेशा पराठे को दरमियानी आंच पर आप पराठे को बनाएं। यकीन करें अगर आप लो आंच पर फ्राई करेंगे तो पराठा हमारा कच्चा रह जाएगा। अगर आप तेज़ आंच पर बनाएंगे पराठा आपका जल जाएगा, सड़ जाएगा। तो दरमियानी आंच बेस्ट है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आप देख सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही अच्छा सा कलर, देखते ही मुँह में पानी आ रहा है, इस तरह का कलर आ चुका है। तो तीनों पराठे हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। इसी तरह मैं आपको दिखाती हूँ हमने दूसरा पराठा कैसे तैयार किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा पराठा भी यहाँ पर तैयार हो चुका है।
इसको भी हम निकाल लेंगे। मैंने इसको सर्व किया है, पेश किया है अचार के साथ, केचप के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। आप इसको दही में ज़ीरा या जो हरी मिर्च होती है उसको भी बारीक पीस कर उसको साथ सर्व कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला आपको बहुत बहुत ही मज़ा आएगा। तो अंदर तक ये देखें स्टफिंग जो है बिल्कुल भी फटी नहीं है, क्रिस्पी फ्लेकी से हमारे बारीक बारीक पराठे तैयार हो चुके हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ज़रा सी भी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, इंस्टाग्राम के ज़रिए, फ़ेसबुक के ज़रिए, टिकटॉक के ज़रिए। तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा इंशाल्लाह ताला। आप इसको व्हाट्सएप के ज़रिए भी शेयर कर सकते हैं। तो इसी के साथ मेरे प्यारे बहन भाइयों, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। मिलती हूँ आपसे एक और नई ज़बरदस्त मज़ेदार ऑथेंटिक किस्म की रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। इसी के साथ अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड एंड स्टे हैप्पी। बाय बाय।